नमस्कार व्यूअर्स, मेरा नाम है सोमन पॉल और आप देख रहे हैं पेट्स एम्पायर नाम का आपका हमारा यूट्यूब चैनल। तो आज जो बात है आप लोगों से शेयर करने वाला है कि ब्लैक रैट के बारे में, जो काला चूहा होता है उसके बारे में। वो बार बार मेरे सेट में घुस रहा है और जो है कि सारे जो बर्ड्स वगैरह है उनके पैरों में काट रहा है। हालांकि वो केज के अंदर तो नहीं घुस पा रहा है, केज पूरा लॉक है आप लोग देख सकते हैं। लेकिन वो क्या कर रहा है, बर्ड्स जब जाली में चिपके रहते हैं, इस जाली में जब बर्ड्स चिपके रहते हैं पैर से, वो चूहा आ रहा है इधर से और उसके पैर को काट रहा है। ठीक है ना, पैर को काट रहा है, इसलिए वो परिंदा बेकार हो रहा है। ठीक है ना, ये प्रॉब्लम मेरे साथ हो रहा है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, क्या करना चाहिए, तो इसके बारे में सोचा कि एक वीडियो बना दूं। मुझे तो बहुत बढ़िया और बड़ा प्रॉब्लम सामना हो रहा है और बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम का सामना मुझे करना पड़ रहा है। तो आपको भी शायद ऐसा प्रॉब्लम होता होगा, तो सोचा कि प्रॉब्लम आप लोगों से शेयर करते चलूँ। तो देखिए, बहुत सारे जो जहर वगैरह मिलते हैं चूहे के, वो आप खाने में मिला के इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे चूहा मर सकता है। या जो केज वगैरह है, जिससे फंदा टाइप होता है केज, फंद, उससे आप चूहे को पकड़ सकते हैं और दूर किसी जगह पे छोड़ सकते हैं या मार सकते हैं। ठीक है ना, या एक टाइप का एक डेंड्राइट का एक चिपचिपा सा एक आटा मिलता है, उससे आप उसको पकड़ सकते हैं। ठीक है, वो मैं आपको दिखाता हूँ वो किस तरीके का है। वो बहुत बढ़िया चीज़ है, उससे भी आप चूहे को पकड़ सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये कुछ इस तरीके का आटा है। ठीक है, डेंड्राइट वगैरह कुछ लगा हुआ है इस पर। और ये देखिए, ये ऐसा एक आता है। ठीक है ना, तो देखा आपने, इसको बड़ा ही बुक जैसा होता है, इसको ऐसे खोलना है। खोल के ये जहाँ पे चूहा आ जा सकता है, ठीक है ना, जहाँ पे चूहा आता है आपको उस जगह पे इसे रख देना है। ठीक है, जहाँ से चूहा डेली मूवमेंट करता है, ठीक है ना, वहाँ पे इसको रख देना है। चूहा जब आएगा इस पर, तो ये इसमें इतना एक डेंड्राइट का एक ऐसा एक आटा है, ठीक है ना, वो चिपचिपा सा है, वो उसके पैर में लग जाएगा, वो जा नहीं पाएगा। और चूहा इससे निकल भी जाता है, चूहे के शरीर में बहुत सारे बाल होते हैं, चूहे इसमें अटक नहीं पड़ेगा उससे। ठीक है ना, उसे इसमें घुसना ही पड़ेगा। ठीक है, चूहा अगर फिर भी किसी तरह अपने शरीर का जोर लगा के बाहर भी चला जाता है, तो उसका जो पैर है, वो 4-5 पैर वो ऐसा मुड़ जाएगा, ऐसा लॉक हो जाएगा। ये इतना मजबूत है ये आटा डेंड्राइट का, तो बहुत ही बढ़िया है, आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जगह देख सकते हैं, यहाँ पे आप कुछ खाना वगैरह भी लगा सकते हैं। ठीक है, दे सकते हैं कुछ खाना वाना, चूहा आएगा और इसमें जस्ट पैर रखेगा और बस खेल खत्म। तो इससे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है ना, कुछ गाइडलाइंस दिया हुआ है कि कैसे इसे इस्तेमाल करना है, आप देख सकते हैं। 90 रुपीज़ का लिखा हुआ है, लेकिन मुझे ये करीब जो है कि 35 रुपीज़ में मुझे ये मिल चुका है। और इसे आप देख सकते हैं, बड़ा ही खूबसूरत सा ये है। तो प्रॉब्लम क्या हुआ कि एक और प्रॉब्लम, और आप लोग देख सकते हैं, ये जो मेरा केज है, ये जेब्रा फिंचेस का ये एक सेटअप था। पहले मैंने जेब्रा फिंचेस का कॉलोनी लगाया था यहाँ पे। तो प्रॉब्लम क्या हुआ, जैसे कि मैंने आप लोगों से शेयर किया था, ये यहाँ से ये होल है, मैंने देखा नहीं था केज में, पुराना केज है, चूहा घुस गया था इसमें और चूहे ने कुछ जेब्रा फिंचेस को खा लिया था। ठीक है ना, उसके सीने को खा के उसके अंदर जो कंगनी बाजरा वगैरह था उसको खा लिया था। बहुत सारे प्रॉब्लम का सामना करा था मुझे, इसलिए मैंने सारे जेब्रा फिंचेस को सेल कर दिए। केज पूरा आप देख सकते हैं, बस जावा एक और डुंगरा से सोयाली फिंचेस बस सब खत्म कर दिया। और फिर से मैंने इसे कवर लॉक वॉक कर दिया है। ठीक है, अब मैं ऐसे फिर से जेब्रा फिंचेस का सेटअप बनाऊँगा। तो चूहे की वजह से मुझे बहुत सारा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा है। ठीक है ना, तो आप लोगों को भी ऐसा प्रॉब्लम होता होगा, तो इस प्रॉब्लम का सामना करने के लिए आप जो जहर होता है खाने में मिला के, आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इस बोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, और जो एक फंदा होता है चूहा पकड़ने का, उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैंने मेरे केज में मैंने सब कुछ इस्तेमाल करके देख लिया है। ठीक है ना, मुझे ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं मिला, लेकिन हो सकता है कि आप लोगों को कुछ फ़ायदा मिल जाए। इस चीज़ का इस्तेमाल करके आप बहुत सारे चीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं, आपको बहुत ही फ़ायदा होगा।
ज़रूर इस्तेमाल कीजिए इसे। हो सकता है कि चूहा आपके केज में जो आता है और डिस्टर्ब करता है, सेटअप वगैरह को एकदम तहस नहस कर देता है, ठीक है ना, कंगी वगैरह खा लेता है, डिब्बे वगैरह जो भी है, ऐसा डिब्बा जो भी है सबको काट लेता है। अगर ऐसा प्रॉब्लम है आपके साथ तो आप इस्तेमाल कीजिएगा, हो सकता है कि फ़ायदा मिले आपको। तो हो सकता है कि वीडियो आप लोगों को पसंद आए या ना भी आए, तो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, ठीक है ना, और पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ इस चैनल को पेट्स एम्पायर को जरूर सब्सक्राइब करना। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर प्रेस करना। बेल आइकन को प्रेस करने का मतलब यही है कि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा। इसलिए सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। देखते रहिए पेट्स एम्पायर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।